राम राम भाई, सारे भाइयों ने स्वागत है था आज की इस वीडियो में। आज की ये वीडियो हमने इस खातिर बनाई है क्योंकि वो पोल्ट्री फार्म में जो जम्बू ड्रिंकर होते हैं वे कई बार ओवरफ्लो हो जाते हैं और बंद ही नहीं होते और पोल्ट्री फार्म में गिल्ला होता रहता है। उसका परमानेंट इलाज हमको मिल गया है। अगर आपको वो वीडियो देखनी हो तो हमने कमेंट बॉक्स में भी और डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक डाल दिया है, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। और आपका भी ड्रिंकर ठीक हो जाए तो कमेंट में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना, अपने आप खुश होकर ज़रूर करना।